बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल अजय क्रेजी टेक्निकल में। आज हमारे पास यहाँ पर एक है हॉर्न, और आप सभी जानते हो इस ड्राइवर यूनिट को इसमें लगाया जाता है। लेकिन आज हम क्या करने वाले हैं, इसी यूनिट को आज हम इसी यूनिट को इस वाली पाइप में कसेंगे। यहाँ पे आज हम इस पाइप को यहाँ पर लगाने वाले हैं, और ये जो हॉर्न है हम उस सिरे पर लगाएंगे, पाइप के उस सिरे पर लगाएंगे, और तब देखेंगे क्या आवाज़ आएगी या नहीं आएगी। हमारी जो पाइप है लगभग 30 फीट की पाइप है, 30 या 40 फीट की पाइप है, क्या आवाज़ यहाँ से वहाँ तक जा पाएगी, आज हम यही देखने वाले। जब ये अकेला बजता है तो आवाज़ बहुत स्लो आती है, लेकिन जैसे हम इसको इसमें लगा देते हैं तो आवाज़ लगभग 3 या 4 गुना बढ़ जाती है। तो एक बार हम बोल कर देखते हैं, क्या आवाज़ बहुत तेज़ी से सुनाई देगी। हेलो, हमारे YouTube चैनल अजय क्रेजी टेक्निकल को सब्सक्राइब करें। तो आपने देखा किस तरह से आवाज़ इसमें 2 या 3 गुना हो जाती है। तो अब देर ना करते हुए चलो वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं क्या आवाज़ 40 या 50 फीट दूर तक भेजी जा सकती है कि नहीं भेजी जा सकती है। तो चलो चलते हैं। इस यूनिट को इस एम्पलीफायर में लगाते हैं और यहाँ पर पाइप को जोड़ते हैं। यहाँ पर हमने यूनिट को इस एम्पलीफायर से कनेक्ट कर दिया है, और हमारे पास मोबाइल भी रेडी है। चलो अब एक बार वैसे ही सादा सिंपल, वैसे कुछ लगाने वाले नहीं हम इसमें, वैसे ही बजाकर चेक करते हैं, देखते हैं कितनी आवाज़ आती है। एक बार आप लोग इसकी आवाज़ सुन रहे हैं कैसी है। चलो अब हम इसको बंद करते हैं और इसमें अब पाइप को जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एक बहुत बड़ी पाइप, तो पाइप को हम यहाँ लगाने वाले हैं, इसमें इस यूनिट में। ये लग गई है, और अब एक बार बजाकर देखते हैं क्या उस तरफ आवाज़ आती है कि नहीं आती। हमारी पाइप जो है 40-50 फीट लंबी है। यहाँ पर बजना चालू हो गया है। अब इतनी बड़ी पाइप लगी हुई चलिए देखें यहाँ आवाज़ आती है कि नहीं आती। चलो इस हॉर्न को इस तरफ लगाते हैं। यहाँ पर हमने करीब 40 फीट की पाइप लगा चुका हूँ, और अब चलो देखते हैं वहाँ पर हमारा ड्राइवर यूनिट लगा हुआ है, और यहाँ पर हमने हॉर्न लगाया है। चलो देखते हैं यहाँ पर आवाज़ आ रही कि नहीं। यार ऑसम यार, बहुत ही अमेजिंग एक्सपेरिमेंट रहा। यहाँ पर देखिए आवाज़ देखिए कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है यहाँ पे। अगर मैं एक बार पाइप को निकाल कर दिखाना चाहूँ तो देखिए आप, ये देखिए कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है। आप देख सकते हो यहाँ पर कितनी लंबी पाइप लगी हुई है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल को हमारा सब्सक्राइब कर लेना। यार वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो चलो यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।